सर वॉटफो में ये बड़ी कमाल ड्रिल है, ये 12 वॉट की है, बड़ी सिंपल अच्छी ड्रिल उन्होंने बनाई है। क्वालिटी में भी बहुत अच्छी चीज़ है। मैं आपको इसको अंदर से खोल के दिखाता हूँ। इसके साथ एक सिंपल बैटरी आएगी और साथ ड्रिल है। कोई उन्होंने कॉम्प्लिकेशंस नहीं दी। इसमें सर आपको ऑप्शन है चार्जिंग की, आप कोई भी यूएसबी चार्जिंग से इसको चार्ज कर सकते हैं। ठीक है, ये इसकी यूएसबी चार्जिंग पोर्ट है, इधर इसकी लाइट शो हो जाएगी, लो बैटरी का सिग्नल भी इसमें आएगा। किसी भी मोबाइल के चार्जर से इसको चार्ज कर सकते हैं, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। अच्छी वजनी और क्वालिटी वाली ड्रिल है। प्राइस में ये इनको से बहुत कम है और क्वालिटी सेम एज इनको, क्योंकि ये प्रोडक्ट भी इनको ब्रांड का ही है।